जी, मेरा नाम मनोवर इकबाल है। मैं ज़िला मंडी बहाउद्दीन से आया हूँ। मेरा कमर का प्रॉब्लम था और ये सारा टांग में जाता था, तो अभी इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, वो काफ़ी बेहतर मैं फ़ील कर रहा हूँ। हाँ जी। लोगों के लिए और लोगों को मैं यही सलाह मशवरा दूंगा कि इधर आएँ, इलाज करवाएं। जी। और आपको कैसे पता चला वहाँ? और हमारे गांव में एक लड़का गया था, वो उसने पहले इधर से इलाज करवाया, उसी के रेफरेंस से हम इधर आए हैं, तो उसी के रेफरेंस से इधर आए। ठीक है अभी। ओके। जी।